ऐसी छोटी चिड़िया जो पानी में तैरती नहीं बल्कि उड़ती है। इसका नाम है पफिन बर्ड। ये रंगीन और आकर्षक पंछी होते हैं जो अटलांटिक महासागर के तट पर पाए जाते हैं। ये चिड़िया बेहद ही सुंदर और आकर्षक होते हैं जिनकी लंबाई 20 से 30 सेंटीमीटर तक होती है। और हाँ, इसके साथ ही ये 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ भी सकते हैं। इस चिड़िया के प्रजनन का समय मई से अगस्त का होता है, जिसमें एक बार में ये अपने घोंसले में 1 से 2 अंडे दे सकते हैं और अपने बच्चों की भूख मिटाने के लिए समुद्र की गहराई में 200 फीट तक गोथा लगा सकते हैं। ऐसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।